जितना बड़ा घर होता है उतना बड़ा दरवाज़ा नहीं होता, और जितना बड़ा दरवाज़ा होता है उतना बड़ा ताला नहीं होता, और जितना बड़ा ताला होता है उतनी बड़ी चाबी भी नहीं होती, लेकिन वही छोटी सी चाबी पूरे घर पे अधिकार रखती है। इसलिए याद रखना दोस्तों, ना कद बड़ा होता है ना पद बड़ा होता है, सबसे बड़ा होता है इंसान का कर्म। जिसके कर्म अच्छे होते हैं वही सबसे ऊपर खड़ा होता है।